अस्सलाम वालेकुम जी, ये है जी जोल्टा की इलेक्ट्रिक बाइक। तो बहुत से लोगों का सवाल यह है कि हम इसको सर्विस किस तरह कर सकते हैं। आज हम पूरी वीडियो में आप ये जो जोल्टा की इलेक्ट्रिक बाइक है इसकी पूरी सर्विस करके आपको दिखाएंगे कि इसकी सर्विस किस तरह की जाती है। अस्सलाम वालेकुम जी, ये है जोल्टा की इलेक्ट्रिक बाइक। बहुत से लोगों के सवाल ये आए हैं कि ये जोल्टा इलेक्ट्रिक बाइक है तो इसको हम किस तरीके से साफ कर सकते हैं या किस तरीके से इसको वॉश किया जाता है। तो आज हम आपको दिखाएंगे, इसकी हम सर्विस कर रहे हैं। ये मेरी बाइक है जो तकरीबन 4600 किलोमीटर चल चुकी है। ये जोल्टा इलेक्ट्रिक बाइक, आज हम इसको सर्विस कर सकते हैं। बहुत से लोगों ने जो सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा ये फैलाया कि इसको धोया नहीं जाता, साफ नहीं की जाती, इसकी सर्विस नहीं की जाती, तो आप अपने आंखों के साथ देख सकते हैं कि किस तरह इसको पानी के साथ सर्विस किया जा रहा है। मारो रे कतरा ये बैठ के पानी ना पे वैसे एक खाल लड़ी खड़ी क्या खाल खांदा का मित्र नहीं रहते अभी आलू के लिए रहते थोड़े का पानी की यानी पता लगी रहे होते हैं। हां यार थोड़ा सा को दीजिए जोल्टा भाई छोटा ध्यान का बिल्कुल वॉश हो चुकी है। अब इसको लगाई जा रही है टाकी, तो इसके बाद अभी इसको चलाते हैं। ओके, अस्सलाम वालेकुम जी, आपने ये देख लिया कि हमारी जो गाड़ी है ये सर्विस हो चुकी है इलेक्ट्रिक बाइक। अब हम जा रहे हैं अपने घर की तरफ। तो इसका धोना या सर्विस करना इतनी आसान है जैसे हमने आपको वीडियो में दिखाया है।